भाई महक बहुत अच्छी है इसकी। हेलो दोस्तों, सर्दी जुखाम इन सभी का दोस्तों देसी इलाज काढ़ा। दोस्तों जी हाँ, आज हम बनाने जा रहे हैं काढ़ा। दोस्तों काढ़ा बनाने के लिए किन किन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी? अदरक, गोल मिर्च, गुड़, थोड़ी सी चायपत्ती, लौंग और दोस्तों तुलसी का पत्ता। और दोस्तों इसे हमें अच्छी तरह से कूट लेना है। थोड़ा सा ये अदरक, गोल मिर्च, लौंग, सारा गुड़। दोस्तों 10 मिनट इसे हम अच्छी तरह से उबलने देंगे। दोस्तों हमारा जो काढ़ा है वो अच्छी तरह से ये उबल गया है। कैसे स्वाद आया है? बड़ा जुड़ के बना। तो बहुत अच्छा। दोस्तों इस तरह से आप भी काढ़ा का सेवन कीजिए और निरोग रहिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।